वेलकम टू पोनमुड़ी गाइस। ये रहा एंट्री इसका। वाटर एक रिवर है, देख सकते हो इतना मस्त है। यहाँ से पूरा व्यू देखो। तो यहाँ से हिल स्टेशन चालू हो चुका है, पहाड़ के ऊपर साइड में ही है। इसके एग्जैक्ट पॉइंट पे तो नहीं पहुँचे, स्टार्टिंग ही है, देख सकते हो। और एक है पोनमुड़ी, आप विज़िट कर रहे होंगे तो आपको मिनिमम 1 डोज, ये मस्ट रहेगा, मिनिमम 1 डोज वैक्सीनेशन और नहीं तो आरटीपीसीआर टेस्ट एबो 18 के ऊपर। एबो 18 एज के जितने भी होंगे उनको 1 डोज मस्ट रहेगा, नहीं तो आरटीपीसीआर टेस्ट आपको बताना पड़ेगा एंट्री गेट में, तो ही आपको पोनमुड़ी के गेट में एंट्री मिलेगा, नहीं तो आपको एंट्री नहीं दिया जाएगा। प्लस वहाँ पे टिकट चार्जेस भी है। आपको पोनमुड़ी के ऊपर हिल में जाना हो तो टिकट चार्जेस आपको पे करना रहेगा। मिनिमम 30 रुपीज़ है, जो अडल्ट है उनको मिनिमम 30 रुपीज़ और चिल्ड्रंस का 10 रुपीज़। और जो फॉरेनर है, जो बाहर से आ रहे हो, आउट इंडिया से इंडिया के बाहर से आ रहे हैं, तो उनको मिनिमम 300 रहता है, प्लस उनका चिल्ड्रंस का 100 रुपीज़। तो ये चार्जेस हैं, जो टिकट चार्जेस वो आपको पे करना रहेगा। और प्लस व्हीकल लेके आ रहे हो, जैसे मैं बाइक लेके गया था 2 व्हीलर, तो उसका एक्स्ट्रा 15 रुपीज़ मैंने पे किया था। और हाँ, आप प्रोफेशनल कैमरा भी लेके जा रहे हो या डिजिटल कैमरा होगा तो उसका भी एक्स्ट्रा आपको पे करना रहेगा। वो आपको टिकट काउंटर, वहाँ पे टिकट है, वहाँ टिकट काउंटर में आपको चार्जेस वहाँ पे बोर्ड में लिखा होगा, नोटिस बोर्ड में, तो आप वो देख के आपको एंट्री मिलेगा पोनमुड़ी के वहाँ से। और सेकंड थिंग ये है, आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी अवेलेबल है पोनमुड़ी के लिए, जो ट्रिवेंड्रम सेंट्रल बस स्टॉप, जो रेलवे स्टेशन के जस्ट ऑपोजिट में ही है। आप स्टेशन से आ रहे हो तो स्टेशन के जस्ट ऑपोजिट में ही आपको बस स्टैंड भी मिल जाएगा, वहाँ से आपको ये बस अवेलेबल है जो डायरेक्ट पोनमुड़ी के हिल स्टेशन तक जाता है। तो ये है पूरा डिटेल्स। और सेकंड थिंग है, आप फैमिली के साथ आ रहे हो तो बेस्ट तो मैं ये बोलूँगा कि 4 व्हीलर कार लेके आओ, वो बेस्ट रहेगा, क्योंकि बहुत ही बेस्ट जर्नी है, जो स्टार्टिंग से लेके एंड तक एकदम बेस्ट है। और प्रेजेंटली अभी मैं जो आया तो रेनी सीज़न था, तो पूरा क्लाउड था, तो एकदम बोल सकते हैं आप एंजॉय कर सकते हो। तो ये आप माइंड में रखिएगा, जो मैंने पहले बताया था। तो ये आपका जर्नी है, तो आप एंजॉय कर रहे होंगे, बहुत एंजॉयबल जर्नी है, देख सकते हो ये आप। देख सकते हो अभी पॉइंट पे पहुंच गया हूँ, एकदम टॉप में। और ये जो दिख रहा है इतना क्लाउड्स है, और वो भी बोल सकते हो। तो ये बैक में पार्किंग था पूरा, कार का और 2 व्हीलर का है पूरा, देख सकते हो मेरे पीछे। और थोड़ा रेन भी हो रहा है, शावरिंग भी है थोड़ा, इससे कुछ क्लियर दिख नहीं रहा होगा। इसके बैक में मेरे जो दिख रहा है वो हिल टॉप है, जो वाइट कलर का कार दिख रहा है, स्ट्रेट में कार से दिख रहा है हिल पॉइंट है, और वो दिख नहीं रहा क्योंकि क्लियर नहीं है, एकदम फॉग है पूरा, देख सकते हो पूरा फॉग है पूरा। मैं दिखा देता हूँ। एकदम हैरी पॉटर के मूवी में जैसा होता है। हाथ में एक छतरी कैरी करना कभी भी आवे। और हाँ, आते समय एक अम्ब्रेला कैरी करना, नहीं तो रेन कोट जैसा है, क्योंकि यहाँ रेन है, रेन नहीं है, फॉग, ये क्लाउड है ना, उसकी वजह से। कुछ क्लियरली दिख नहीं रहा।
मेरे बैक में जो देखा वो बस पार्किंग का, जो हैवी गाड़ी होते हैं बस का और टूरिस्ट वैन। आप देख सकते लोग भी खड़े हैं। कुछ क्लियर दिख नहीं रहा, यहाँ पे पॉइंट है। बस यहाँ से आप नीचे जा रहा हूँ। इधर से तो नहीं, इधर से कहीं जाओगे तो पहुँच जाओगे। उधर से सीधा आप नीचे जाओगे, फिर आपका बॉडी मिलने वाला है और कुछ नहीं मिलेगा। तो ये देखो, यहाँ से मैं नीचे जा रहा हूँ, देख सकते हो। थोड़ा ध्यान से ना पड़ेगा, स्लिप होने का चांस है यहाँ पे, तो थोड़ा केयर रखना पड़ेगा आपको।
यहाँ से स्टार्ट किया था, यहाँ पे एंड हो रहा है इसका। ठीक है, ये कार पार्किंग है। देख सकते हो ये कार पार्किंग है और यहाँ पे जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है मिल जाएगा। ये जो स्टैंड आपको शायद क्लियरली दिखती है आपको, मैं दिखा देता हूँ आपको। हाँ, यहाँ आप खड़े रहोगे बोर्ड के सामने तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट आपको मिल जाएगा। KSRTC का कैलाश ट्रांसपोर्ट का बस मिलता है यहाँ से। और ये पार्किंग है, ये 2 व्हीलर पार्किंग है और 4 व्हीलर का। अब थोड़ा धूप आया, देख सकते हो कैसा एटमॉस्फेयर है। देखो आप समझ सकते हो कितना मस्त है यहाँ। तो विजिट करिएगा यहाँ पे केरला का ट्रिवेंड्रम से पोनमुडी। तो ट्रिवेंड्रम सेंट्रल से 50 to 61 किलोमीटर समथिंग है। मेरा यहाँ से मेरे घर से 50 किलोमीटर पड़ रहा था, 50 किलोमीटर था यहाँ से पोनमुडी हिल स्टेशन। तो जो मैंने बस स्टैंड बोला था वो ये है, देख सकते हो ये बस स्टैंड है। ये बोर्ड देख सकते हो। तो ये बस स्टैंड है और आपको पुलिस भी मिल जाएगा प्रोटेक्शन के लिए। यहाँ पे जो पुलिस स्टेशन है उसके लिए, तो कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो आप इनसे ही बात कर सकते हो, कुछ भी इशू होगा तो। ये जा रहे हैं, ये था पोनमुडी का टॉप। अब यहाँ से डायरेक्ट नीचे पूरा फॉग है। फॉग यानी ये पूरा क्लाउड्स है, जो ऊपर जो नीचे जो हम देख रहे थे वो क्लाउड्स अभी ऊपर दिख रहे हैं क्या लेवल पे। और यहाँ से अब 22 पिन पॉइंट जो यूटर्न मैंने बोला था वो स्टार्ट हो जाएगा। लग रहा है अभी का 11:30 हो रहा है मॉर्निंग के और हम आए थे 9:30 का समथिंग। देखो गाड़ी में जस्ट एक्सीडेंट देने की जरूरत है, सीधा नीचे ही जा रहा है। शायद क्लियरिटी आपको दिख नहीं रहा होगा क्योंकि क्लियर है नहीं, तो मुझे बहुत लोग आ रहे हैं और वहाँ पर पूरा लोग हो चुके थे। जब मैं आया था तो पूरा गाड़ी कोई पार्किंग में था नहीं। जब निकलने के टाइम पूरा पार्किंग में गाड़ी से और थोड़ा शॉवरिंग भी हो रहा है। सकता है आपको यहाँ पे आके कंप्लेंट कर सकते हैं, तो आपको हेल्प यहाँ से मिल जाएगा। तो ये हिल का सबसे टॉप पे ये पुलिस स्टेशन है आपका पोनमुडी का। यहाँ पे थोड़ा सेफली ड्राइव करना पड़ेगा, गाड़ी आ रहा है, पूरा फॉरेस्ट है ये।
ऑलरेडी बारिश भी हो रहा है। देखो यहाँ से तो कुछ क्लियर तो नहीं, जीरो विजिबिलिटी बोल सकता हूँ। ये पूरा खाई है, देखो दिख रहा होगा पेड़ पूरे। बस यहाँ तक जा सकता, आगे तो नहीं जाऊँगा। पूरा खाई है।
सकते हो सांस फूल रहा है अपना एकदम नीचे तक गया। वापिस हम रिटर्न आ चुके हैं। यहाँ से क्रॉसिंग करना पड़ेगा यहाँ से। रिटर्न जर्नी है। यहाँ पे आपको रहने के लिए टेंट्स मिल जाएंगे केरला गवर्नमेंट केरला टूरिज्म का। रेट भी एकदम रीजनेबल होगा, अफोर्ड कर सकते हो, कोई हाई नहीं है। तो यहाँ पे ट्रैकिंग वेकिंग करना चाहते हो तो वहाँ आप स्टे कर सकते हो। ट्रैकिंग के लिए बेस्ट है ये प्लेस। कैसा था एकदम ग्रीन और एकदम क्लाउड से पूरा भरा हो रहा है। नीचे देखो कैसे क्लियर हो रहा है। और यहाँ से पिन स्टार्ट हो रहा है 22 पिन से टोटल। अब एक एक यू टर्न आएगा। तो ये रहा फर्स्ट यू टर्न रिटर्न आने के टाइम। देख सकते हो 22/22। और ये हमने जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट का बोला था केरला पब्लिक ट्रांसपोर्ट, वो आपको यहाँ से देखिए ये बस वहाँ ऊपर ही जा रही है स्टॉप में। तो ये आपको मिल सकता है यहाँ से। ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट है पूरा। तो ये केरला ट्रांसपोर्ट का बस है जो त्रिवेंद्रम से आती है। तो ये देख सकते हो ये रोड से अब जाना है रिटर्न। नीचे शायद दिख रहा होगा आपको ये रोड है। तो ये पूरा डाउन साइड है, डाउन साइड जाने का एरिया है। तो यहाँ से रिटर्न जाना है। यहाँ से आए थे वो पूरा रोड है और यहाँ से जाने का है पूरा। तो ये ढाबा था छोटा सा, यहाँ से हमने चाय और थोड़ा एक था वो खाया। और ये देखो यहाँ से नीचे जाने का है। तो चलो हम कंटिन्यू करते हैं। देखो ये ढाबा है, क्या क्या मिलता है यहाँ लिखा है। मलयालम में लिखा है तो वो तो बेस्ट है, तो भी आपको पता चल जाएगा। देख सकते हैं मलयालम जानता है वो पता चलेगा। बारिश भी स्टार्ट हो गया है यहाँ से, तो देख सकते हो मस्त व्यू भी है यहाँ से। नीचे का साइड है तो ऊपर का जो पहाड़ का वो क्लाउड्स अभी दिख रहे हैं, जो क्लाउड्स से हम लोग अभी थे। अभी हम जा रहे हैं यहाँ पे वाटरफॉल्स। एक वाटरफॉल है यहाँ पे, एक फूड कोर्ट था वहाँ स्टॉप किया तो लोकल्स बोल रहे थे कि वहाँ पे एक वाटरफॉल भी है, कल्हार वाटरफॉल। तो वहाँ जाने का प्लानिंग है तो हम वहाँ जा रहे भी। तो ये इसको यहाँ के लोकल्स बोलते हैं मिनी कुट्टी वाटरफॉल। तो जो रिवर मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था तो वही रिवर है, तो उसके वहीं जा रहे हैं कल्हार वाटरफॉल, जो वेस्टर्न घाट के फुटप्रिंट में, यानी कि एग्जैक्ट वैली से वो पानी फ्लो होता है। तो देखते हैं कैसा होगा वहाँ का व्यू। तो चलो तो वहाँ पे आपको मिलते हैं हम। देख सकते हैं वहाँ से ऊपर वाटरफॉल वहाँ से फ्लो होके आ रहा है।
पूरा जा रहा है।